आपण माने धला पेचा देखिछन्ति कि ताहले जानतु कौन रही यह देखिबार संकेत। आपण माने साधारणतः कला पेचा निश्चय भावे देखिथिबे, किंतु आपण माने केबे धला पेचा देखिछन्ति कि? धला पेचा देखिबा द्वारा साधारणतः जीवन में अनेक शुभ संकेत मिलता है, जेमिति कि धला पेचा हेउची महालक्ष्मींकर वाहन अटे। तेणु धला पेचा देखिबा द्वारा घर को आसी थाए धन और संपत्ति एवं आपणकर भाग्य धन संपत्ति रे परिपूर्ण होइथाए।